AN न्यूज़, खबर वही जो बिल्कुल सही। चिलचिलाती गर्मी का प्रकोप अप्रैल माह से ही अपने यौवन पर है, या फिर कहें कि मई जून की तन झुलसा देने वाली गर्मी सहने के लिए सूर्य देवता ने अभी से इशारा दे दिया है। आपको बता दें कि वर्तमान में जहां पारा 42 के पार है, तब जनसाधारण के ऊपर इसकी सीधी मार है। इतना ही नहीं, गर्मी के हालात इस कदर भयावह हो चुके हैं जो आज जनसाधारण ही नहीं बल्कि पशु पक्षी, जीव जंतु, जलचर अथवा वनस्पति के ऊपर भी इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। सूत्रों की माने तो इन हालात के चलते दोपहर में निकलना एक चुनौती के समान है, और अगर इंसान को किसी कारणवश बाहर जाना भी है तो वह पूरे इंतजाम के साथ निकल रहा है। यहाँ गर्मियों में पूरे बदन को ढक कर चलना जरूरी हो चुका है। साथ ही अच्छे सनग्लासेस पहनना और पर्याप्त मात्रा में पेयजल और सॉफ्ट ड्रिंक लेते रहना भी आज परम आवश्यक है। खास बात यह है कि इन दिनों धूल भरी हवाओं ने भी जीना मुहाल कर दिया है। तब ऐसे में लोग अधिकांश दोपहर में घर से निकलने में परहेज कर रहे हैं। वहीं गर्मी के वार से बचने के लिए कोल्ड ड्रिंक, गन्ने या फलों के रस के अलावा खीरा, ककड़ी, प्याज, टमाटर व तरबूज, खरबूज का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। इस दौरान तपती दोपहरी में सड़कों पर निकलते कुछ राहगीरों से जब इस बाबत बातचीत की गई तो खुद स्थानीय लोगों ने गर्मी के सितम का जिक्र किया। कीर्ति जी, किस तरह की गर्मी बढ़ रही है, क्या कहेंगे? अलीगढ़ में सर बहुत गर्मी है, 39 टेम्परेचर हो रखा है, और गर्मी से बचने के लिए लोग यहाँ पे शिकंजी पी रहे हैं, आइसक्रीम पी रहे हैं, ठंडा अपने आप को करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत गर्मी है, दिन पे दिन बढ़ती जा रही है। किस तरह की गर्मी बढ़ रही है, क्या कहेंगे इसको लेकर? सर इस टाइम बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ी हुई है, अलीगढ़ में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ा हुआ है। इसके लिए हम यहाँ पे जब भी कुछ काम से बाहर निकलना होता है तो बहुत ही मुश्किल होती है, इसीलिए हम यहाँ पे शिकंजी वगैरह, जूस वगैरह लेते हैं, जिससे थोड़ी बहुत राहत मिल जाती है। मौसम है, किस तरह की गर्मी बढ़ रही है, क्या कहेंगे? गर्मी इस वक्त बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, और अभी अप्रैल के महीने में ये गर्मी का हाल है। अभी मई जून खड़ा हुआ है, आगे पता नहीं कैसे सामना करेंगे उस जगह का, उस महीनों का। अब गर्मी से बचने के लिए शिकंजी, शरबत, कोल्ड ड्रिंक, इन सब चीज़ों से राहत मिल रही है, यही कर रहे हैं। इधर दिन निकलते ही सूर्यदेव के सितम ढाने वाली इन तस्वीरों की कवरेज के लिए महानगर के विभिन्न क्षेत्रों से सहयोगी विकास भारद्वाज के साथ प्रभारी प्रदीप पंडित, AN न्यूज़ अलीगढ़। AN न्यूज़, खबर वही जो बिल्कुल सही। जीवन हॉस्पिटल एंड टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर प्राइवेट लिमिटेड। नपुंसकता या नामर्दी लाइलाज नहीं, संतानहीनता या बांझपन का अत्याधुनिक तकनीकों से सफलतम इलाज। हजारों निसंतान दंपतियों के घर में खेल रहा है अपना बच्चा। डॉक्टर जयंत शर्मा, यूरोलॉजिस्ट। डॉक्टर दिव्या चौधरी, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ। हमारा पता है उत्तर भारत का आधुनिकतम ART सेंटर, जीवन हॉस्पिटल एंड टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर प्राइवेट लिमिटेड, बेला मार्ग, विष्णुपुरी, अलीगढ़। फोन नंबर 0571 250 6162, 997577 422, 98235 98212।